والسلام والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا محمد المصطفى وعلى آله المتقى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے آج اتنی طویل مدت غیر حاضری کے بعد درس کی ابتدا ہوئی ہے. اس کی وجوہات میں پہلے تو کرونا کا عذاب تھا، اللہ سب مسلمانوں پر عذاب ڈال دے، اور اس کے بعد پھر میری بیماری اور تکلیف، جس کی وجہ سے درس شروع نہ ہو سکا. اب چونکہ الحمدللہ حجاج کی قیامت کے ایام ہیں، دو دن کے بعد فرائیڈے آنا شروع ہو جائیں، اس لیے ہم نے کہا کہ کوشش کریں جتنی خدمت ہو سکتی ہے اصلاح عقیدہ کے بارے میں، عظمت اسلام کے بارے میں، وہ ہم اپنی طرف سے کوئی کمی نہ کریں. آپ سے تو صرف اتنی درخواست ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے صحت عافیت اور قوت عطا فرمائے کہ میں دین کی کام میں مکمل طور پہ کامیابی کے ساتھ ادا کر سکوں. آج میں نے جو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس آیت کا تعلق جو ہے وہ قصہ ہجرت سے، اور اس میں سارا کردار جو ہے قربانی کا وہ حضرت ابوبکر کا ہے رضی اللہ عنہ. اور حضرت ابوبکر ہیں جن کو حضور میں حج میں پہلی دفعہ جب حج فرض ہوا، پہلی دفعہ جب حج کے قافلے چلے تو امیر ابوبکر رضی اللہ عنہ کو بنایا گیا رضی اللہ تعالی عنہ. کفار مکہ نے دار الندوہ میں بیٹھ کے ان کے سارے سردار جمع ہوئے، اور ان کے بعد انہوں نے مشورہ کیا کہ بھئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اسلام کی دعوت کو کیسے روکا جائے، کیونکہ اب تو وہ روز بروز لوگ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو بہرحال سب نے اپنا مشورہ دیا، بعد نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی مکان میں قید کر دیتے ہیں. اکثر نے کہا کہ بھئی یہ نہیں ہو سکتا ہے، اس کے جان نشان ہیں، پروانے ہیں، وہ تو مکان بھی توڑ کے نکال لیں گے، یہ کوئی ایسی بات نہیں. تو ایک آدمی نے یہ رائے دی کہ جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مجبور کر دیتے ہیں کہ وہ مکہ چھوڑ دیں. انہوں نے کہا بھی یہ بات بھی غلط ہے، جب آپ مکہ سے نکل جائیں گے ان پر آپ کی پابندیاں جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو جہاں جہاں سے گزریں گے لوگ ان کے قافلے میں ملتے جائیں گے.
और इतनी ताकत बन जाएंगे कि आके मक्के को फतह कर देंगे। ये तजवीज जो है ये भी बेहतर नहीं है। तो अबू जहल ने कहा कि भाई मेरी एक तजवीज है कि हम कबायल जो है कुरैश और बनू हाशिम के हम तकरीबन 60 कबीला, तो अगर हर कबीला एक नौजवान दे दे और हम सल्ला होकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पे खड़े हो जाए और हुजूर जब निकले तो आपको शहीद कर दिया जाए, तो अब बात में एक कबीले के साथ 60 कबीला तो नहीं लड़ सकता। 60 कबीला ज्यादा से ज्यादा दियत कहेंगे जी हमें दियत अदा कर दो तो हम दियत दे देंगे। सबने कहा ये बात ठीक है ताकि मसला खत्म हो जाए, तो जब शहीद हो गए कत्ल हो गए उसके बाद तो बात खत्म हो जाए, ये सारी तजवीजें हो गई। ये यहाँ पर अपने तजावीज को अमलियामा पहलाने का सोच रहे थे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील ने सलाम भेजा कि जाके मेरे नबी को खबर कर दो कि दुश्मनों ने आपके कत्ल का मनसूबा बनाया, अब आप मक्का छोड़ दें और हिजरत करें। और साथ में ये भी अल्लाह ने हुक्म दिया कि अबू बकर को अपने साथ ले जाए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे कुरान में आता है कि यम करूना व यम करूको, उन्होंने भी तजवीज़ें की अगर अल्लाह की तजवीज़ का कौन मुकाबला कर सकता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर में तशरीफ लाए, तो बच्चे कहते हैं कि भी पहले तो कभी जिंदगी में ऐसा नहीं हुआ कि दोपहर में हजरत आए और बगैर इत्तला के आए। सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अफसोस ये है कि आजकल मुसलमान हम इतना बेहस हो गए हैं कि रवाफिज हैं शिया हैं उनको 12 इमामों के नाम याद है, लेकिन हमारे अहले सुन्नत वल जमात को अबू बकर का नाम भी नहीं आता। वो भी पूछोगे तो कहेंगे अबू बकर तो आपकी कुनियत है, नाम तो नहीं है। आपका नाम अब्दुल्ला है, कुनियत अबू बकर है और आपका लकब जो है वो सिद्दीक है, और आपके वालिद जो है उनका नाम उस्मान है और उनकी कुनियत अबू कुहाफा है, और आपकी वालदा जो है उम्मे सखर उम्मुल खैर उनको कहा जाता था, वो आपकी वालदा है। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तकरीबन 4 शादियां की थी, एक बीवी से उनके बच्चे जो थे वो हजरत उस्मान थे और अब्दुल रहमान बिन औफ थे, और उसी बीवी उम्मे रुमान से बीवी आयशा थी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा में कुलसूम थी। तो अब जब हुजूर आए और हजूर ने आके बैठे तो फरमाया कि अबू बकर मैंने बड़ी राज की बात करनी है, अपने बच्चों को घर वालों को जरा बाहर भेज दो। उसने कहा आहन बया हुजूर का मेरा खानदान आपका खानदान है, मेरे घर वाले आपके कुर्बान हैं, वो टुकड़े टुकड़े हो सकते हैं, वो कुर्बान हो सकते हैं, लेकिन आपका राज कभी नहीं खोलेंगे, आप बिल्कुल खुल के बात करें और कोई खौफ न करें। तो उन्होंने फरमाया कि कुफार ने मेरे कत्ल का मनसूबा बनाया है, तो अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं हिजरत करूं और मक्का शरीफ छोड़ के चल जाऊं। तो हजरत अबू बकर ने कहा कि सोहबत या रसूल अल्लाह मुझे भी साथ ले। उन्होंने कहा मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया है कि आपको साथ लूं, आपके साथ ले जाने का हुक्म तो मुझे अल्लाह ने दिया है, इसीलिए तो मैं आपके घर में आया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर आपने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया और कहा कि हजरत अली मेरे घर में कुरैश मक्का की बड़ी अमानतें रखी हुई है, जिनको शायद आपको अमीन तो समझने थे कि आप अमीन भी हैं सादिक भी हैं, तो अमानतें रखी हुई है, अब मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं सबको अदा करूँ, उसका हल ये है कि तुम मेरे बिस्तर पे सो जाओ और सारी अमानतें संभाल लो, मैं जब चला जाऊं तो कल जितनी अमानतें हैं उनको वापस कर देना, ताकि कोई आदमी भी अल्लाह के पैगंबर पर इतराज़ न कर सके। हजरत अली ने कहा कि हाजिर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी इसमें कोई शक नहीं कि हजरत अली की बहुत बड़ी कुर्बानी थी कि मौत के वक्त जबकि दुश्मन पैर से घिरे हुए हो आपके बिस्तर पर सो जाना ये कोई मामूली कुर्बानी नहीं है, लेकिन ये नसीब की बात होती है। हजरत अली को हुजूर का बिस्तर मिला
और अबू बकर हुजूर का बिस्तर बन गया, वो हुजूर उनकी गोद में सोते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब सुबह के वक्त आप तैयार हुए तो अब तो चारों तरफ से घेरा हुआ था, तो अल्लाह के हुक्म से आपने मिट्टी उठाई और आपने पढ़ा शाहदुल वजू शाहदुल वजू शाहदुल वजू और मिट्टी फेंकी। खुदा की शान ये है कि अल्लाह की कुदरत ने उस मिट्टी को और सारे काफिरों की आंखों में पहुंचा दिया। हालांकि हजूर ने तो एक तरफ मिट्टी फेंकी थी, काफिर तो हर तरफ से खड़े थे। वो मिट्टी अचार में मिट्टी किसी की आंख में पड़े तो परेशान हो जाता है, तपने लगता है, लेकिन वो और उल्टा उनके वजूद की तारीफ हो गई। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर तशरीफ ले गए और अबू बकर भी अपने घर से बाहर तशरीफ ले गए और दोनों जो है वो चल पड़े। अल्लाह का हुक्म यही था कि आपने कहां जाना है। अब हजरत अबू बकर कहते हैं कि मैंने देखा कि क्योंकि रास्ते में सब टैंकरियां हैं, कोई सड़कें तो नहीं बनी हुई थी ना उस जमाने में, और हजूर पाक के पांव मुबारक हैं, दुख रहे हैं, खून जमा हो रहा है। तो हजरत अबू बकर ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप मेहरबानी करें तो मैं बैठ जाता हूँ और आप मेरे कंधे पे बैठ जाए, मैं आपको उठा के ले चलूं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी राजी हो गए। आप अबू बकर के कंधे पे बैठे और उस शेर ने 2.5 मील जबल सौर की चढ़ाई है वहां तक पहुंचाया, रात तक पहुंचा दिया। इसीलिए जब किसी ने एक दफा हजरत अली से पूछा था रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि तुम सब लोगों में बहादुर कौन है, उन्होंने कहा अबू बकर। उन्होंने कहा वो कैसे? उन्होंने कहा हजूर जब कातदुल्ला में दाखिल हुए और उन्होंने वहां के बुतों को बिठाना चाहा, मुझे कहा कि अली तुम बैठ जाओ, मैं तुम्हारे कंधे पे खड़े होकर इनको बिठा लूं। तो मैं बैठ गया। अभी हजूर ने एक कदम रखा था, उन्होंने कहा कत्त दिया रसूल अल्लाह, हजूर मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता, आप मेहरबानी करें, मैं लगूंगा कि बोझ नहीं उठा सकता। हजूर ने कहा अच्छा ये तो कर सकते हो कि मैं बैठ गया था तुम मेरे कंधे पे खड़े हो जाओ, बुतों का निशान तो मिटाना है। उन्होंने कहा कि देखो मैं आपके एक कदम का बोझ बर्दाश्त न कर सका, लेकिन हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु आपको 2.5 मील की चढ़ाई पर कंधे पे बिठा के रात तक ले गए, तो फिर बहादुर कौन है? रजी अल्लाह तआला अन्हु आप हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप रात में अंदर न जाए, मुझे पहले जाने दें ताकि मैं सफाई करूं, मददों से ये बारे पड़ी हुई है, खुदा जाने इनके अंदर कोई ईजा देने वाला जानवर हो, कोई बिच्छू सांप हो, तो मैं पहले सफाई कर लूं, उसके बाद फिर आप अंदर आए। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु अंदर गए, सारी रात को साफ किया। इसलिए हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह ने अपनी तरफ से एक नुक्ता लिखा है, उन्होंने कहा कि रात में जब तक अबू बकर नहीं गया हजूर भी नहीं आया, तो जिस दिल में अबू बकर की मोहब्बत नहीं होगी हजूर की मोहब्बत भी नहीं आती, वो कैसे मोहब्बत आ जाए? कहने अबू बकर की मोहब्बत आनी चाहिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ दे गए और आपकी गोद में सब रखे सो गए। बात तारीखी किताबों में है, हदीस में तो नहीं है, लेकिन तारीख में है कि एक सुराख बच गया था, वहां हजरत अबू बकर ने अपना पांव रख दिया और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए। कुछ देर के बाद वो तो जहाँ सुराख था वहां शायद सांप कोई छुपा हुआ था, तो सामने हजरत अबू बकर को डस गई, उसकी इतनी तकलीफ हुई कि हजरत अबू बकर फरमाते हैं कि मैं हिला नहीं ताकि हजूर के आराम में फर्क ना आए, लेकिन आंसू जो गिरे तो हजूर पाक के चेहरे मुबारक पे जा आप बेदार हो गए। क्या हो गया? निबारा तब किया आप अब क्यों रो रहे हो? मतलब यार सब पता नहीं ऐसे किसी सांप ने मुझे डस लिया है, अब मैं जब करीब हो जाओ तो आपने अपने दुआ में दहन मुबारक में उठाओ मेरे पाँव पे उसी जगह लगाया जहाँ मुझे उसने काटा था, बस रुआब मुबारक जो था वो एक ऐसी चीज थी कि 2 मिनट में सब खत्म हो गया। इसलिए आप देखेंगे खैबर के मौके पर हजूर पाक ने अपना रुआब दहन हजरत अली की आंखों पे लगाया, जब उनकी आंखें तकलीफ थी चल नहीं सकते थे तो आपने रुआब दहन लगाया, तो हजरत अली फरमाते हैं कि उसके बाद सारी जिंदगी मुझे कभी आंखों की तकलीफ नहीं हुई। ये नसीब नसीब की बात।
बहरहाल ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरियत के साथ गार सौर में पहुंच गए। इधर अबू जहल जब बेदार हुए देखा वो तो हजरत अली सो रहे हैं, हजूर पाक तो है नहीं, तो उससे भी भागा और सीधा अबू बकर के घर गया। उस दुश्मन को भी पता था कि अगर अल्लाह का नबी अपने घर में नहीं होगा हजरत अबू बकर के घर में। वहां जब जाके आवाज दी तो बीबी अस्मा छोटी उस वक्त 6-7 साल की बच्ची थी, वो बाहर नहीं कर रही, कहा नहीं ना अबू तुम्हारा अब्बा कहाँ है, मुझे क्या, मुझे क्या पता कहाँ है, झूठ भी नहीं बोला क्योंकि उसमें इस वक्त पता नहीं था ना कि किसने कहा। तो मैंने कहा देखो सीधी बात करो मुझे बताओ नहीं ना अबू के बनाई ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे अब्बा और हजूर कहाँ है। उसने कहा मैं नहीं जानती कहाँ है। तो बदबख्त ने गुस्से में आके थप्पड़ मारा, ये बिल्कुल सही रिवायात में मौजूद है, इतना बड़ा कड़ी जबान था और 7 साल की बची थी, तो थप्पड़ से आपका दुपट्टा भी उतरा और एक कान से पानी भी टूट के टूट जाती थी। उसके बावजूद भी बीबी अस्मा ने कहा कि अबू जहल जो मर्जी आए काम लो, तुम्हें अपनी कुव्वत पे नाज है, मुझे अल्लाह की रहमत पे नाज है, तो मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, मैं टुकड़े हो जाऊंगी लेकिन राज नबूवत जो है वो कभी जाहिर नहीं। तो अबू जहल भी नाकाम होके उन्होंने एक कायफ को बुलाया, कायफ कहते हैं पांव देखने वाले जैसे हमारे यहाँ भी होते हैं, उसको बुलाया भी हजूर पाक निकले हैं तो उनके पांव ढूंढो। और उसने कोशिश की ढूंढते ढूंढते लेकिन लगभग सही जगह पर सही उसी पहाड़ पे और उसी गांव पे पहुंचे, लेकिन अल्लाह ने ऐसा इंतजाम कर दिया कि गार का मुंह बंद है बकरी का जरा ज्यादा हुआ। उन्होंने कहा पे हुकुम भी अगर नाखिल होते हजूर तो कम से कम ये जरा तो टूट जाता ना, यहाँ तो नहीं है। उन्होंने कहा बाल पाऊ यहाँ तक आता है, आगे पहाड़ है, पहाड़ पत्थर पर तो पाँव नहीं आता, यहाँ तक आ रहा था पाँव में नहीं चुका। उन्होंने कहा कि नहीं यहाँ तो नहीं हो सकते। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह होता उन्होंने एक दर से देखा तो आप घबरा गए। तो आपने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन मौके पे पहुंच गया है, तो ये खतरा है कि अगर उन्हें देख लिया तो हमें पकड़ लेंगे। आपने फरमाया कि मां दत्तों का भी इतने अल्लाह और साले सोमा क्या गुमान करते हो तुम, उन दो के साथ अल्लाह की जात भी तो है, वो हमारी बात करेगी। उसी को अल्लाह ने कुरान पाक में भी जिक्र फरमाया है कि ला तहजन इन्नल्लाह मअना, कि तुम गम न करो अल्लाह, ये नहीं फरमाया इन्नल्लाह मअनी, ये फर्क है शान रहमतुल लिलआलमीन का कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब फिरौन के मुकाबले पर जाने लगे दरिया के पूर करने के लिए उन्होंने कहा था इन्ना मअया रब्बी, मेरा रब मेरे साथ है, उन्होंने कहा मेरे साथ है, लेकिन हजूर पाक ने फरमाया कि इन्नल्लाह मअना अल्लाह हम दोनों के साथ है, अंदर सकीन रहू अलैह, और फिर अल्लाह ने अपनी सकीना और रहमत भी नाजिल की। अब इसमें उलमा कहते हैं कि अलैह की जमीन जो है वो हजरत अबू बकर की तरफ राजी है कि हजरत अबू बकर के अल्लाह ने तो सकीना उतारा आराम उतारा कि इत्मीनान आ जाए अपने दिल, और बात कहते हैं कि नहीं जमीन हजूर की तरफ है लेकिन अबू बकर तबान आप में साथ है। और बाद ने कहा है कि अलैह जमीन मुफरत है लेकिन कभी मुफरत होता है लेकिन माना तो सही कर देता है, जैसे कि किरात हफ्स में है जब बंदे को अपना खौफ और हुज़्न का माना होता है कि जब किसी दूसरे का गम। अब जैसे रवाफिज जो है वो कहते हैं ना कि अबू बकर ने वहां शोर मचाया देखा कि हजूर पकड़े जाए और उसका अपना भी गम था कि मुझे कत्ल न करते, तो अल्लाह ने ऐसा कुरान में नज़्र फरमाया है कि क़यामत तक दुश्मन उसका जवाब नहीं दे सकते। अल्लाह ने फरमाया कि ला तहज़न, तुम नबी का गम न करो, नबी का मुहाफ़िज़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इसी तरह जब मूसा अलैहिस्सलाम का बचपन था तो अल्लाह पैदा हुए थे तो अल्लाह ने हुक्म दिया था तो दो लफ्ज़ हैं ला तखाफी व ला तहज़नी, तुम अपना भी डर न करो और मूसा अलैहिस्सलाम का भी गम न करो, उनको संदूक में डालो और दरिया में डाल दो, अल्लाह खुद उसकी हिफाजत। तो हम दोनों लफ्ज़ ला तखाफी व ला तहज़नी,
इसी तरह जब मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत मिलने का वक्त आया और जब आपने अपने हाथ से वो आसा फेंका तो मामा दिन का भी यमीन गया मूसा बाबे ही आसा ही कलर का जो फेंक फेंक तो सांप बन गया। जब सांप बना तो समझकर के बात नहीं, उनको अपना खौफ था, अल्लाह से मैं रहा था खौफ, डरो नहीं, मैं कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, तो मैंने तुम्हें अपने खुद के लिए चुन दिया है, तो ये सांप द्वारा क्या बिगाड़ सकता है। तो वहां अल्लाह ने रहा था हजरत ही फमैन रहा था खौफ। तो यही इसमें इशारा है कि हजरत अबू बकर को अपनी जान की कोई फिक्र नहीं थी, उनको अगर फिक्र थी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी कि ला तहजन इन्नल्लाह मअना। और इस आयत मुबारक में सबसे पहले अल्लाह ने इरशाद फरमाया है कि इल्ला तंसुरूहु फकद नसरहुल्लाह, अगर तुम मदद नहीं करोगे तो अल्लाह अपने रसूल की मदद खुद करेंगे, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अपने पैगंबरों की हिफाजत भी खुद करते हैं और उनकी मदद भी खुद करते हैं। तो अब ये नबी ने जन फरमाया कि वला का सबक कलमतुल अलीमान दिनल मुखरीन इन्नहुम लहुमुल मंसूरू, कि मेरा एक फैसला है कि मेरे अंबिया हमेशा कामयाब रहेंगे। व इन्न जुंदला लहुमुल गालिबून, तो यहां भी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि गम न करो, तुम मदद नहीं करोगे अल्लाह उसकी मदद करेंगे। और अल्लाह की मदद कैसी थी? अबू बकर की, अबू बकर की महियत जो है ये अल्लाह की मदद थी। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि दो सफर ऐसे हैं हजूर पाक के जो बहुत बड़ा मौजदा भी है और बहुत बड़ी उनके अंदर हिम्मतें भी है। एक मेरे सफर का है हिजरत का और एक है मेराज का। मेराज के सफर में साथी कौन था? इब्राहिम। और हिजरत के अंदर साथी कौन था? अबू बकर। और हुजूर ने यह भी फरमाया है कि दो वजीर मेरे आसमानों में हैं और दो जमीन में, अम्मा वजीर आया फिर समाए इब्राहिम और मिकाइल, इब्राहिम और मिकाइल मेरे आसमान में वजीर है, अम्मा वजीर आया फिर लौट अबू बकर और उमर, और जमीन में मेरे वजीर जो है अबू बकर और उमर है रजी अल्लाह तआला अन्हुमा वअर्धा। लेकिन खुदा की शान देखे कि जिब्रील ने साथ दिया मक्के से बैतुल मक़दस आसमान में सिदरतुल मुंतहा, लेकिन जब एक सिदरतुल मुंतहा के मकाम पे पहुंचे हुजूर के लिए रफ रफ आया आपको और आगे ले जाए अल्लाह के अर्श के करीब का दे, लेकिन अबू बकर का वहां जिब्रील ठहर गए। अबू ने कहा अली माता क्यों ठहर गए? उन्होंने कहा अबू बकर मेरी हद यही तक थी, मैं इससे आगे बढ़ूंगा तो मेरे तो कर जल जाएंगे। उन्होंने कहा कि देखो जिब्रील ने साथ छोड़ दिया और खड़ा हो गया, लेकिन अबू बकर ने साथ नहीं छोड़ा, कार में भी साथ रहे, सफर में भी साथ रहे, मदीने में भी साथ रहे, हत्ता के मजार में भी साथ रहे और जन्नत में भी इंशाअल्लाह साथ रहे। उन्होंने अपनी दोस्ती को निभा डाला। लेकिन इसी तरह एक जब हजरत ताला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जलसे में तकरीर फरमा रहे थे, ये वो दौर था जब खत्म नबूवत की तारीख चल रही और लोग पकड़े जा रहे थे, खत्म नबूवत के विश्वास को पकड़ा जा रहा था। उस वक्त तमाम जमातें जो है खत्म नबूवत के अकीदे पे कटी थी और सब हजरत ताला शाह बुखारी के साथ थी। तो उस वक्त बरेलवियों के जो बड़े थे नूरानी साहब वो भी साथ थे, लेकिन जब गिरफ्तारियों का वक्त आया तुरंत सब पीछे हट गए। तो हजरत शाह साहब से किसी ने पूछा कि हजरत ये तो मुतफक अकीदे का मसला है तो आपको नूरानी ने क्यों छोड़ दिया? उन्होंने कहा यार नूरी होगी पुरानी आदत है वो छोड़ दिया, इब्राहिम भी नूरानी था ना वो छोड़ दिया, बाकी भी वो तो नूरानी था इसलिए छोड़ दिए है, तो हमारा क्या कसूर है? हर हाल ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्ना तंसुरूहु फकद नसरहुल्लाह इन अखरजहुल्लज़ीन कफरू, जबकि आपको निकाला के जरिए काफरू, जिसका माना ये हुआ कि वाजे बात है कि निकालने वाले काफर थे और निकलने वाले मोहम्मद मुस्तफा अबू बकर थे रजी अल्लाह तआला अन्हु। तो आप उनके कुफर में क्या शक हो सकता है जिनको अल्लाह ने कुरान में खुद कहा इन अखरजहुल्लज़ीन कफरू सामी यज़नैन इज़हुमा फिल ग़ार, और जबकि वो दूसरा जहां भी देखेंगे आप पहले हजूर की जात होगी और उसके बाद अबू बकर। आप अगर आप देखेंगे
पहले हज में अमीर बन के आने वाला अबू बकर है, बाद में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। इसी तरीके से आप तमाम पे, हतीम में, सफा पे, मरवा पे, उमरे में, हज में पहले हजरत की जात मुबारक है और फिर उनके पास सानी अबू बकर है, क्योंकि कुरान ने जिसको कहा है कि सानी यतमैन इज़हुमा फिल ग़ार इन्हें फूल में साहिब ही जाता हजर। और सोहबत का यानी सहाबियत और सोहबत का लफ्ज जो है कुरान में सिर्फ अबू बकर के लिए, इसलिए अबू बकर के सहाबी होने के मुमकिन के काफिरों ने कोई शक नहीं, वो कुरान का मुमकिन है। यदि फूल में साहिब ही जाता हजर इन अल्लाह माना अल्लाह हम दोनों के साथ है, तो ये शर्फ जो है ये भी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिला है। और फिर इस सफर में अबू बकर का सारा घराना खिदमत में लगा हुआ है, अबू बकर साथ है, आपकी बेटी जो है वो आपके लिए दूध और खाना लेके आती है, और हजरत अबू बकर का गुलाम जो है आमिर इब्न कुहैरा वो बकरियां चलाता है ताकि निशान मिट जाए आने वालों के, आप जाके दूध भी पेश करता है। तो सारा खानदान जो था वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लगा हुआ था। तो ये अजमत जो है और ये शान जो है अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की है कि और किसी को ये मकाम जो है नहीं मिल सका है। एक दफा मजलिस थी, सहाबा ने हजरत अली से पूछा कि तमाम हुजूर के सहाबा में सबसे बड़ा आलिम कौन है, तो हजरत अली फर्द फरमाया अबू बकर। उन्होंने कहा हजरत आप से कितने बड़े आलिम हो, उन्होंने कहा लेकिन बहादुर जगह बहादुर भी सबसे बड़ा हुआ, जब जंगे बदल थी और अलीशे बदल ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और हर तरफ दुश्मन फैले हुए थे, तो फैसला ये हुआ कि कौन पहला देगा, हम तो क्या खड़े होगा, देखा मैं पहला, तो सारी रात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत में अकेले अबू बकर खड़े रहे और किसी का कोई फौज नहीं किया, इससे बड़ा बहादुर फौज होगा। इसलिए अल्लाह तआला को तारा ने इसीलिए उलमाए किराम ने पुराने पाक की इन आयात से والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا الله يا ابن النبي قد نام لي هذا الجبل आगे फरमाते हैं जो आपके साथ थे वो अबू बकर है, अशिद्दा कुफार काफिरों के लिए सख्त उम्र है, और आगे फरमाया उसके बाद अल्लाह परोहा ताहु बैनहुम शफ़क़त व मोहब्बत भी हालत उस्मान है, तराहुम रुकान सुज्जदा उनको देखे वो हजरत की इबादत जो है वो हजरत अली है। इसी आयत में खुलफाए राशिदीन के बारे में इशारा मिल रहा है, और ऐसे हदीस में आया कि खैरुल खल्क खैरुल कुरून कर्मी सुम्मुल लदीन यंगुरहु, सबसे अफजल जमाना मेरा है और उसके बाद मेरे सहाबा का है। तो उलमा ने यहाँ से भी इस्तदलाल किया है कि कर्मी, उन्होंने कहा कर्मी में चार हर्फ है, तो काफ है और उसके बाद रे है, उसके बाद नून है, उसके बाद या है, तो उन्होंने कहा कि काफ सबसे पहले लफ्ज से अबू बकर है और दूसरे लफ्ज से उमर है, तीसरे लफ्ज से उस्मान है और चौथे लफ्ज से हजरत अली है। इस दरबार में भी इन सारे चार सहाबा का मकाम मिलता है। अच्छा, और दूसरी बात यह है कि आप हैरान होंगे, मुनासिबत देखे कि हजूर भी सोमवार के दिन पैदा हुए और अबू बकर भी सोमवार के दिन। अच्छा, और इसी तरह देखे कि हजूर की उम्र मुबारक 63 साल है
अबू बकर की उम्र भी 63 साल। और इसी तरह आप देखें कि अबू बकर की वफात जो है वो हुजरे आयशा में है, दफन भी हुई है, हुजूर की वफात मुबारक और दफन भी हुई है। हर जगह है अबू बकर, हुजूर पाक के साथ है, और वही नंबर पहले हुजूर पाक में अबू बकर। अल्लाह तबारक व तआला ने कितनी बड़ी आपको यानी आपसे मुफासलत अता फरमाई थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि उम्र में भी और मकाम हिजरत में भी और मकाम बचपन में भी हर जगह हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु साथ है। तो ये मकाम जो है ये किसी आदमी को नहीं मिला, ये मकाम सिर्फ हजरत अबू बकर को मिला है रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु। एक दफा आप बीमारी की हालत में मस्जिद नहीं जा सके तो आपने फरमाया कि वुदू अबू बकर फली सदर बिनास, अबू बकर से कहा कि नमाज पढ़ाए। तो बीबी आयशा ने कहा जब आपको मुसल्ले पे नहीं देखेगा तो रोने लग जाएगा, तो आप किसी और को हो। असल इसमें एक नुक्ता था, मतलब बीबी आयशा को ऐसे अपने बाप को क्यों मालूम कर रही है, उसकी वजह ये थी कि उसने कहा कि जब आप आएंगे ना मुसल्ले पे तो लोग एक पकड़ेंगे कि देखो जी अभी हम जिंदा है, फिर वो मुसल्ले से पहले काफिल हो गए, तो अबू बकर पर ये इतराज ना हो सके। इसलिए बीबी आयशा ने अपनी गिरफ्तारी की, लेकिन हजूर नाराज हो गए। फरमाया तुम सवाहबा यूसुफ बोलो अबा बकर फली सल्ले बिना, आप हुक्म दिया। लेकिन एक दफा आपने पर्दा हटा के देखा कि सहाबा की ये बात हो रही है और हजरत अबू बकर नमाज पढ़ा रहे हैं, हजूर का चेहरा ऐसे मुनव्वर हो गया, ऐसे वर्षित हो गया कि जैसे चांद होता है। फरमाया कि हाँ बिल्कुल, अल्लाह ताला अबू बकर के बगैर और किसी की इमामत कबूल भी नहीं करता, तो इसलिए इमाम भी हजरत अबू बकर को बनाया गया। और जब बनु सकीफा सादिया में सरकार दो आलम के बाद खिलाफत का मसला हुआ तो अंसार ने भी दरख्वास्त दी कि हमें खलीफा बनाया जाए, और मुहाजरीन में भी तो हजरत अबू बकर ने कहा कि यहाँ तक अंसारी अब हमारे भाई है, लेकिन हजूर ने फरमाया था कि ला खिलाफत इल्ला फी कुरैश, मेरे बाल खली बनकर कुरैशी को बनाया जाए। तो अंसार ने अपना दावा जो है वापस दे दिया। अब मसला था कि किसको बनाया जाए, तो हजरत अली खड़े हुए, उन्होंने कहा अल्लाह ने इख्तारहु लदीनिना, जिसको अल्लाह के नबी ने हमारे दीन का इमाम चुना है, हम उसका भी दुनिया का इमाम क्यों ना बनाए, लिहाजा अबू बकर के हाथ में भैया था। तो सब ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के हाथ में बैयत की और आपको खलीफा मिला फज़ल का एहसास मिला कि आप हजूर के बाद खलीफा हैं, वो हजरत अबू बकर। और इसी तरह याद रखें कि ये शान भी अबू बकर की थी कि जब लोगों ने ज़कात करने का इनकार कर दिया, उन्होंने कहा ज़कात के मसले में कुरान कहता है कि फज़ल बिन नम्बा ने अल्लाह ने अपने नबी को हुक्म दिया था कि ज़कात दें और इनके लिए दुआ भी करें, आपका नबी भी नहीं है और दुआ करने वाला भी नहीं है, अब हम ज़कात देते हैं, तो उन्होंने ज़कात का इनकार कर दिया। हजरत अबू बकर खड़े हुए मिंबर पे और ने कहा सुन लो, जो भी ज़कात का इनकार करेगा मैं उसके साथ किताब करूंगा। हजरत उमर खड़े हो, उन्होंने कहा अबू बकर क्या कह रहे हो, उन लोगों के साथ किताब करोगे जो एक नमाज पढ़ते हो, हम सब ने सलाह करा पुस्तक पर हकीम नजरा अगर नबी हतना भाव अभिन्ना, वो तो हमारा मुसलमान भाई हुआ। आपने अपने हाथ को उमर के सीने में मारा और कहा अच्छा, जब बार फिर जाहिलियत मुखबार फिर इस्लाम, जमाने जाहिलियत में तुम बड़े बड़े बहादुर बनते थे, आज इस्लाम में आगे बुजुर्ग हो गए, अल्लाह है ना उपात लो, मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि मैं उनसे भी जिहाद करूँगा, क्योंकि जो ज़कात का मुमकिन है कल नमाज का मुमकिन होगा, परसों उसके बाद किसी दीन के अहकाम का मुमकिन होगा। हजरत अबू बकर की वजह से वो फितना जो था मानी ने ज़कात का, उसको खत्म करने वाला भी हजरत अबू बकर। इसी तरह में तब्दील ने हुसैन बिन अब्दुल कज़्ज़ाब, जिसने नबूवत का झूठा दावा किया था, उसके साथ ही मुकाबला हजरत अबू बकर ने किया और सामा की लश्कर को भेजा और अल्लाह ने फतह दी और जो बदबख्त जो था मारा गया। ये मकाम जो था ये भी सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को नसीब हुआ। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
इब्राहिम राजा आदि इब्राहिम पिता नबी इनका काफी खुशी अल्लाहुम तुबना सलमना अनफुसना इल्लम तफिलना व तरहमना लनकून मिन अल खासिरीन अल्लाहुम फजल हमल महबूबी नफिस करबल मकलूबी फकल बैना मिन वदीनी वहिमना वशि मदाना व फतल मुस्लिमीन या इलाह अलआलमीन आलम इस्लाम की हिफाजत पाकिस्तान की हिफाजत फरमा और शैतान के शर से महफूज फरमा मेरे दिल की आप दुआ करेंगे अल्लाह मुझे इसमें दाखिलियत दे बीमारी की वजह से हिम्मत नहीं है लेकिन आप दुआ करेंगे इंशाल्लाह अब ये दर्द जो है जैसे कल जुमा जुमा के दिन दर्द नहीं होगा क्यों छुट्टी है फिर दर्द होगा इंशाल्लाह हफ्ता आतवार सोमवार और बुध क्योंकि बुध के दिन हमारे भाई शेख हमारे को दर्द लेंगे फिर मेरा दर्द मुझे बस आप एक औरत हैज के साथ है और वो मदीने मुनव्वर में है वापस आ रही है मक्के में और यहाँ में हैज है तो उसके दो हल हैं या तो हैज की हालत में भी वो नियत कर सकती है नियत कर सकती है मक्के आ सकती है लेकिन तवाफ नहीं कर सकती तो इसलिए फिर उसको उसी कमरे के एहराम की हालत में इंतजार करनी पड़ेगी जिस दिन पाक हो जाएगी उस वक्त आगे जाके अपना उमरा पूरा करेगी ये असल हाल जो है वो तो यही है लेकिन बाद अहमद कहते हैं कि वो नियत ही करते हैं क्योंकि नियत ही नहीं होगी तो उसको पाबंदी भी नहीं होगी और बाद में जब अल्लाह तौफीक दे तो कायस से या मदीना पाक से जब कुछ जुड़े हुए थे जाकर